नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल अमरदीप आयुर्वेदा पर स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दिव्य श्वासारी प्रवाही के लाभ के बारे में बताएंगे, इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें। और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आगे भी हमारा हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम दिव्य पतंजलि कंपनी का पतंजलि का श्वासारी प्रवाही प्रोडक्ट के बारे में विशेष रूप से बात करेंगे। इसके प्रयोग किन किन बीमारियों में इसे यूज किया जा सकता है, उसके बारे में हम आपको विशेष रूप से बताएंगे। श्वासारी प्रवाही मुख्य रूप से सांस संबंधित बीमारियों के लिए प्रयोग किया जाता है। सांस संबंधित बीमारी श्वसन नली में जितना भी श्वसन नली में होने वाला इन्फेक्शन, सूजन, इन्फ्लामेशन, सभी तरह की बीमारी में इसको प्रयोग किया जा सकता है। कॉमन कोल्ड, सर्दी, खांसी, कफ, बुखार, इसमें भी श्वासारी प्रवाही का प्रयोग कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, दिव्य श्वासारी प्रवाही इंडिकेशंस, इसका यूज कफ, अस्थमा, कॉमन कोल्ड, खांसी है या फिर अस्थमा यानी दमा जिसे कहते हैं, अस्थमा, सांस जिसमें फूलता है, अस्थमा, और इसके साथ कॉमन कोल्ड, सामान्य सर्दी, फ्लू, इन सभी रोगों में आप दिव्य श्वासारी प्रवाही यूज कर सकते हैं। यह आयुर्वेद का बहुत ही उत्तम औषधि है सर्दी खांसी के लिए। अब इसका डोज के बारे में हम बात करेंगे, कितना मात्रा में इसे लेना है। सेवन विधि जो है 10 से 15 ml 2 से 3 बार, 2 बार ले सकते हैं आप। सामान्यतः जनरल 2 बार सुबह शाम लें। 10 से 15 ml पानी के साथ 10 से 15 ml ले सकते हैं। आप डायरेक्ट भी ले सकते हैं, क्योंकि इसका टेस्ट जो है मीठा है, इसमें शहद है, हनी, तो कड़वा भी नहीं लगेगा, मीठा है, तो बच्चे भी इसे आसानी से ले सकते हैं। 10 से 15 ml मतलब आप एक ढक्कन लें, 1 से 1.5 ढक्कन जो है इसका कवर, उससे ले सकते हैं, या फिर चम्मच 2 चम्मच ले सकते हैं। 10 से 15 ml हो गया। बड़े लोग जो हैं, जो 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोग हैं, वो 10 से 15 ml लें। बच्चे जो हैं, बच्चे थोड़ा कम मात्रा में लें, आधा मात्रा कर लें, 5 से 10 ml लें, 1 ढक्कन लें बच्चे। अब इसका मूल्य जो है 50 रुपीज़, 50 रुपये, मात्र 50 रुपये में आपको ये दिव्य श्वासारी प्रवाही मिल रहा है। 250 ml, 250 ml इसका है वॉल्यूम। अब इसके कंपोजिशन के बारे में जानेंगे, इसमें क्या क्या मिलाया गया है। देखिए, छोटी कटेली, काला बासक, उसके बाद सफ़ेद बासक, और तुलसी देसी, छोटी पीपल, दालचीनी, सोमलता, सौंठ यानी आदि को ही अदरक जो होता है, अदरक को सुखाया ड्राई करने पे उसे सौंठ कहते हैं। अमलतास, काली मिर्च पाउडर, शुगर, मुलैठी, मुख्य रूप से यह सभी मिश्रण इसमें है। तो सर्दी और खांसी के लिए आप श्वासारी प्रवाही लें, एक बार ज़रूर प्रयोग करें। पुराना सर्दी खांसी हो, बार बार सर्दी खांसी रहता हो, या फिर 2-3 दिन से परेशान हैं सर्दी खांसी से, कॉमन कोल्ड, कफ कोल्ड, ये सब, अस्थमा, दमा, इन सभी में
बच्चे हैं, बच्चे को जनरली मौसम बदलता है तो सर्दी खांसी हो जाता है, इसमें आप इसे ज़रूर ट्राई करें स्वसारी प्रवाही। आशा करता हूँ जितना भी जानकारी प्रोडक्ट के बारे में था हमने कोशिश की आपको देने का, क्योंकि ये प्रोडक्ट जो है मैं वही सभी प्रोडक्ट रिकमेंड करता हूँ अपने दर्शकों को के साथ शेयर करता हूँ वीडियो में, जो प्रोडक्ट के बारे में मैं खुद विशेष रूप से अध्ययन करता हूँ या खुद प्रयोग करता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे यहाँ पास स्वसारी प्रवाही है, तो मैं ज़रूर मेरे घर में रहता है ये, और मैं जब भी किसी घर में किसी फैमिली मेम्बर को सर्दी खांसी कॉमन कोल्ड वगैरह होता है तो इसे हम प्रयोग करते हैं, क्योंकि इसका एक्सपायरी भी जो है जुलाई 2020 और जून 2023 3 साल लगभग है। तो 3 साल तो आराम से 50 रुपये, इतना सस्ता, मतलब इतना 50 रुपये में कुछ भी नहीं मिलेगा, क्या कहें। इतना अच्छा मेडिसिन है स्वसारी प्रवाही सांस संबंधित बीमारी के लिए, तो इसे ज़रूर घर में रखना चाहिए मेरे अनुसार। तो आप भी ट्राई करें सर्दी खांसी में। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया हो। अगर अभी तक चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, आगे भी इस तरह का वीडियो मिलेगा, हम आपके लिए लेकर आएंगे। और इस वीडियो को जितना हो सके अपने फैमिली, दोस्तों, रिश्तेदारों के साथ शेयर करें, और इस चैनल को अमरदीप आयुर्वेदा को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।